पहले विश्वास बनकर लोग जिंदगी में आते हैं, फिर ख्वाब बनकर आँखों में उतर जाते हैं और पहले तो यकीन दिलाते हैं कि वो हमारे हैं। पहले तो यकीन दिलाते हैं कि वो हमारे हैं, फिर ना जाने क्यों एक पल में दिल तोड़कर बदल जाते हैं। बदल गए रास्ते पर हम खोए नहीं, दर्द था दिल में फिर भी रोए नहीं। और अब कोई नहीं हमारा जो पूछे हमसे कि जाग रहे हो किसी के लिए या किसी के लिए सोए नहीं।